मित्रों नमस्कार, मैं आपका मित्र चौधरी रामानंद आज फिर हाजिर हूँ खांसी की एक और नई होम रेमेडी लेकर। करना क्या है, हमने चौथाई चम्मच काला नमक लेना है, चौथाई चम्मच काली मिर्च लेनी है, 1 चम्मच अजवाइन लेनी है, 4-5 लग हरी इलायची के लेने हैं, उनका दाना निकाल लें, छिलका फेंक दें। फिर उसमें लगभग 3 चम्मच कद्दूकस करी हुई अदरक लेनी है। इन सबको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लें। ग्राइंड करने के बाद निकाल के इनको रख लें। फिर क्या करना, आपने लगभग 100 ग्राम गुड़ लेना है। 100 ग्राम गुड़ में पानी डालकर इसे आंच पर अच्छी तरह से पका लेना है। मित्रों ख्याल रहे, धीमी आंच पर पकाना है। जब ये अच्छी तरह से पक जाए तब इसमें हमारा तैयार किया हुआ जो पहला मटेरियल है उसको डाल लें। डालकर इसे और पकाएं, अच्छी तरह पका लें। जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए तो गैस का चूल्हा बंद कर दें और इसे उतार लें। उतारने के बाद इसको कंच के ही बर्तन में निकाल कर रखना है। याद रहे, कंच के बर्तन में, प्लास्टिक के बर्तन में तो कतई नहीं रखना। इसको अब इस्तेमाल कैसे करना, अगर आपको सूखी खांसी है तो उसके लिए एक काम और करना है कि जिस टाइम आप गुड़ में इन सबको पका रहे होते हैं उस टाइम 1 चम्मच देसी घी का डाल लें, तो वो हो जाएगा किसके लिए, सूखी खांसी के लिए। अगर सूखी खांसी नहीं है तो गुड़ ना डालें, वो गुड़ के घी ना डालें। सूखी खांसी है नहीं है, बलगम वाली है तो घी ना डालें। इस तरह आप बड़ों को भी और बच्चों को भी ये दवा दे सकते हैं। सुबह सुबह चौथाई चम्मच सुबह बड़े के लिए है ये, और चौथाई चम्मच रात को सोते समय। इस तरह दिन में 2 बार लेना है। बच्चे को थोड़ा कम देना है। याद रहे, इसके ऊपर ठंडा पानी नहीं पीना। अगर बहुत ही प्यास लग रही है, ज़्यादा परेशान है तो गर्म पानी पी सकते हैं। वैसे पानी ना ही पीवें तो ज़्यादा अच्छा है। दिन में 2 ही बार लेना, सुबह शाम। हाँ, अगर बीच में खांसी उठती है जैसे, तब भी आप ले सकते हैं। इस तरह आपकी भाई लोगों 3-4 दिन में खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। 3-4 दिन की बात है। किसी को ज़्यादा पुरानी खांसी है, ज़्यादा परेशान कर रही है तो 4-5 दिन लग सकते हैं, 6 दिन लग सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। याद रहे, घरेलू नुस्खा है, साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है, बढ़िया है। इसको आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और मित्रों कमेंट में भी बताया करें कि आपको फ़ायदा हुआ है कि नहीं है। धन्यवाद।